अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत गुलाबी कोटा फ़ीमेल है, फुल लंबे कानों में और सिर्फ 4 महीने की बच्ची है। और कितने में देना है वो तो मैंने टाइटल में लगा दिया है दोस्तों। तो जिस किसी को अगर इंटरेस्ट है तो आप लोग डायरेक्टली बात कर सकते हैं गुलफ़ाम भाई से। गुलफ़ाम भाई का ये नंबर व्हाट्सएप पे अवेलेबल है। अगर वो कॉल नहीं उठा रहे तो आप उन्हें इस वीडियो का स्क्रीनशॉट निकाल के उन्हें व्हाट्सएप कीजिए, तो जैसे ही वो फ्री होंगे वो आपको रिप्लाई करेंगे। दोस्तों, गुलफ़ाम भाई के गुड फार्म का नाम है जी के गुड फार्म और इनका लोकेशन है भोपाल MP। और अगर किसी का प्लान नहीं है इसके लिए तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि किसी को एक अच्छी चीज़ मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। एंजॉय द वीडियो गाइज़।